सब पिल्ले सांता क्लॉज का इंतजार कर रहे थे। सबको तोहफे मिले, लेकिन इस पिल्ले को कुछ भी नहीं। वो चुपचाप एक कोने में बैठ गया। उसकी आंखें नम थीं, पर उसने कुछ कहा नहीं। तभी उसकी माँ आई। उसने अपनी थाली से आखिरी रोटी का टुकड़ा उठाया, ब्रेड, और प्यार से उसके हाथ में रख दिया। मुस्कुराकर बोली, बेटा, सांता तो साल में एक बार आता है, माँ हर दिन तोहफा बनकर आती है। और अगली लाइन वायरल हो गई। दुनिया सांता पर भरोसा करती है, पर भगवान माँ के रूप में रोज आता है।